નમસ્કાર આપ જોઈ રહ્યા છો નવ જીવન ન્યૂઝ અને હું છું આપણી સાથે તોફી ગાંચી વરસાદે ગુજરાત છેલ્લા બે દિવસથી ધમરોડ્યું છે અનેક જિલ્લાઓની પરિસ્થિતિ દયનીય બની છે લોકોના ઘરમાં પાણી ઘૂસી ગયા છે અને રોડ રોડ રસ્તા રસ્તા તૂટી ગયા ગયા છે છે પર પાણી ભરાઈ દ્વારા અનેક લોકોને રેસ્ક્યુ કરવામાં આવ્યું છે અને એનડીઆરએફ ની ટીમ તેમજ જે આર્મી છે તેમની ટીમ પણ સ્ટેન્ડ બાય કરી દેવામાં આવી છે સૌથી દયની હાલત છે દ્વારકા જામનગર તેમજ વડોદરાની આ પરિસ્થિતિ છે તે બદથી બદતર બની રહી છે મંત્રીઓ પણ વડોદરા પહોંચી ગયા છે અને ત્યાં બચાવ કામગીરી કરી રહ્યા છે હવામાન વિભાગના વૈજ્ઞાનિક છે રામાશ્રેય યાદવ તેમણે વધુ એક વખત મોટી આગાહી કરી છે અને તેમણે કેટલા જિલ્લામાં કેટલો વરસાદ પડી શકે અને ડીપ સિસ્ટમને લઈને શું કહ્યું છે તે આપ સાંભળો जो डीप डिप्रेशन बना हुआ वो अभी भी 50 किलोमीटर भुज से नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में अभी भी बना हुआ और ये 12 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से मूव कर रहा है तो जो इस सिस्टम को देखते हुए आज की लिए जो वार्निंग है सौराष्ट्र और कच्छ रीजन के लिए उसमें सारे डिस्ट्रिक्ट कवर है जिसमें एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल टू एक्सेप्शनल हैवी रेनफॉल की वार्निंग है जिसमें सौराष्ट्र और कच्छ रीजन के सारे डिस्ट्रिक्ट कवर हैं और साथ में रेड अलर्ट जारी है और डे टू की बात करेंगे तो डे टू के लिए एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल की वार्निंग और साथ में रेड अलर्ट जारी है और डे थ्री के लिए वेरी हैवी रेनफॉल की वार्निंग और साथ में ऑरेंज अलर्ट जारी है जिसमें सौराष्ट्र और कच्चे के सारे डिस्ट्रिक्ट कवर है और डे फोर के लिए हैवी रेनफॉल की वार्निंग और साथ में येलो अलर्ट जारी है और गुजरात रीजन की बात करेंगे तो गुजरात रीजन के लिए आज के लिए हैवी टू वेरी हैवी रेनफॉल की वार्निंग है और साथ में जहाँ पर रेड अलर्ट जारी है वो डिस्ट्रिक्ट है बड़ोदरा छोटा उदयपुर नर्मदा भरूच सूरत नवसारी वरसाड़ धाम तापी दमन दादरा नगर हवेली पाटन और अहमदाबाद डिस्ट्रिक्ट सब अहमदाबाद और आनंद डिस्ट्रिक्ट शामिल है और इसके अलावा जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे हैवी टू वेरी हैवी रेनफॉल टू वार्निंग और साथ में ऑरेंज से येलो अलर्ट जारी है और डे टू की बात करेंगे तो डे टू के लिए हैवी रेनफॉल की वार्निंग है जिसमें सारे डिस्ट्रिक्ट कवर हैं और साथ में येलो अलर्ट जारी है और डे थ्री डे फोर डे फाइव डे सिक्स और डे डेवन के लिए हैवी रेनफॉल है है, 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 सूरत नवसारी वलसाड़ दमन दादरा नगर हवेली तापी और डांग डिस्ट्रिक्ट शामिल है और में वार्निंग की बात करेंगे तो आज आज और कल के लिए गुजरात स्टेट के सारे डिस्ट्रिक्ट कवर हैं जिसमें स्टॉल की वार्निंग है और किशनमैन वार्निंग की बात करेंगे तो अट्ठाईस उनतीस और तीस के लिए किशनमैन की एंटायर गुजरात कोस्ट के लिए है फिशरमैन की वार्निंग और जो बी की स्पीड होगी वो पचपन से पैंसठ किलोमीटर और साथ में जो गश्ती बीड होगी वो पचहत्तर किलोमीटर पर आवर होगी और जो सी की कंडीशन होगी वो स्क्वा वेदर के साथ रफ टू डेरी रफ होगी और स्ट्रॉन्ग सरफेस विंड प्रवेद करेगी जिसमें सौराष्ट्र और कच्छ रीजन के सारे डिस्ट्रिक्ट कवर हैं और साथ में साउथ गुजरात के रीजन के सारे डिस्ट्रिक्ट कवर हैं और जो विंड की स्पीड होगी वो 45 से 55 किलोमीटर और जो गष्टी विंड होगी वो पैंसठ किलोमीटर पर आवर और ये जो विंड प्रवेद करेगी ये अट्ठाईस उनतीस और तीस तारीख तक प्रेवेज करेगी और रेनफॉल रियलाइज की बात करेंगे तो पिछले 24 घंटे में जो रेनफॉल रियलाइज हुआ है उसमें द्वारका में तिरालीस सेंटीमीटर और जामनगर में अड़तीस सेंटीमीटर रेनफॉल रिकॉर्ड हुआ है जो कि एक्सेप्शनल हैवी रेनफॉल है रिकॉर्ड है और एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल की बात करेंगे तो 10 जगहों पे एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल रिकॉर्ड हुआ है और 12 जगहों पे वेरी हैवी रेनफॉल रिकॉर्ड हुआ है और 17 जगह पे हैवी रेनफॉल रिकॉर्ड हुआ है, है और एक जून से लेकर आज 28 अगस्त तक बात करेंगे गुजरात एज ए होल स्टेट तो सात सौ सन्तानवे मिली रेनफॉल रिकॉर्ड हुआ है और नॉर्मल तो तो के हिसाब से पाँच सौ उनहत्तर मिली रेनफॉल रिकॉर्ड रेनफॉल होना चाहिए तो ओवरऑल देखा जाए गुजरात एज ए होल स्टेट तो चालीस परसेंट नॉर्मल के हिसाब से ज़्यादा रेन हुई है और गुजरात रीजन की बात करेंगे तो 912 मिलीमीटर रेनफॉल रिकॉर्ड हुआ है और सात मिलीमीटर नॉर्मल के हिसाब से होना चाहिए तो इक्कीस परसेंट नॉर्मल के हिसाब से गुजरात रीजन में रेनफॉल ज़्यादा हुआ है और सौराष्ट्र और कच्छ रीजन की बात करेंगे तो 708 मिलीमीटर mm रेनफॉल रिकॉर्ड हुआ है और 424 मिलीमीटर mm रेनफॉल नॉर्मल के हिसाब से रिकॉर्ड होना चाहिए तो सौराष्ट्र रीजन में एक जून से लेकर आज 28 अगस्त तक जो रेनफॉल रिकॉर्ड हुआ है वो नॉर्मल के हिसाब से 67 परसेंट ज़्यादा हुआ है જે પ્રકારે રામાશરે યાદવે કહ્યું તે મુજબ કેટલાક જિલ્લા છે જેમાં વાત કરીએ તો અમદાવાદ પાટણ સુરેન્દ્રનગર મોરબી આ સહિતના જિલ્લામાં રેડ એલર્ટ છે ભરૂચ સુરજ ડાંગ તાપી કચ્છ ત્યાં રેડ એલર્ટની આગાહી સાથે ભારેથી અતિ ભારે વરસાદની પણ આગાહી કરવામાં આવી છે સાથે બનાસકાંઠા ગાંધીનગર ખેડા પંચમહાલ અને છોટા ઉદેપુરમાં ઓરેન્જ એલર્ટ સાથે અતિ ભારે વરસાદની આગાહી કરવામાં આવી છે બનાસકાંઠા મહેસાણા અરવલ્લી મહીસાગર અને દાહોદમાં ભારે વરસાદની આગાહી કરવામાં આવી છે છેલ્લા ચોવીસ કલાકમાં સૌથી વધારે જે વરસાદ છે તે તેમણે દ્વારકામાં કયો છે ને ત્યારબાદ જામનગર કયો છે વરસાદ જે प्रकारे અત્યારે ગુજરાતને ધમરોડ્યું છે અને લોકો તોબા પોકારી ગયા છે ને લોકો ત્રાહીમામ પણ પોકારી ગયા છે આ પ્રકારના સમાચાર જો આપણે પસંદ આવતા હોય તો નવજીવન ન્યૂઝ ટીઆ ચેનલને સબ્સ્ક્રાઇબ અને શેર કરવાનું ભૂલતા નહીં વૈષ્ણવજન તો તેને કહીએ જે પીડપરાઈ